गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, अगेन वी शैल स्टार्ट विद द प्रॉब्लम सॉल्विंग इन फिजिक्स। टुडे वी विल डू सम प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑन इलेक्ट्रिक फील्ड। ओके, बिकॉज टिल नाउ वी हैव सॉल्व मेनी प्रॉब्लम्स ऑन इलेक्ट्रो स्टैटिक पोटेंशियल प्लस कैपेसिटेंस ऑल्सो, कैपेसिटेंस ऑफ द कैपेसिटर। सो टुडे आई विल एक्सप्लेन यू some different type of problems in which we will discuss once again E is equal to minus dv by dr, and I will give you idea how to solve the problems based on E is equal to minus dv by dr. Number one, either they will give you the equation, they will give you the equation, and then you have to do the differentiation. Means they will give you equation in v as a function of r, and they will tell you to differentiate it. Second one, they may ask you to find out from the graph. They will provide you the graph and they will tell you to find out the electric potential. So best ways to start with video. Good. Now, so these type of problems we will solve, and then some more problems we will solve. I will give you as a homework again on capacitor. So I hope you will get the benefit of them. If still you want some more problems, so I will try to provide you some sheet. I'll see whether it is possible for me. I'll give you some sheet. Okay. Otherwise, you can go with errorless. Today, I'll give you the book names also. Okay. Somebody having DC Pandey. DC Pandey not for NEET, huh? J अलग सा book आता है DC Pandey का. वो होगा आपके पास. Singhej. मतलब BM Sharma. Any book you may refer. No problem. NCERT also. Huh? NCERT exercise, that also you solve, that will be also beneficial for you. So without taking your much time, let us start with the first problem. The problem is that two electric charges Q and minus 2Q are placed at a distance 6 meter apart on a horizontal plane. Find the locus of point on this plane where the potential has a value 0. Okay. So you are provided with two charges Q and minus 2Q. Here is your Q and here is your minus 2Q. They are at a distance 6 centimeter from each other. And you have to find out any point P such that, okay, find the locus of point on this plane. It means that the plane containing plus Q and minus 2Q, on that plane, you have to find the point P where the potential will be 0, and not only single point, locus of all. Okay, locus means we'll either get a parabola, hyperbola, whatever the equation of some conic. Okay, so we shall start without wasting the time. Okay, for that sake, you see here, I will just zoom it properly. Okay, so that you may get the idea. I think now you are able to see. Okay. See, यहाँ पे देखो बेटा, ये डायग्राम मैंने फिर से नहीं निकाले, बाद में निकाले, पहले देख लो. ये अगर मैंने पॉइंट P पकड़ा, तो कितना डिस्टेंस पे? It is at distance r1 from plus q1 and it is at a distance r2 from minus 2q. Now, so potential at P is due to both this first charge and second charge.
सो टोटल पोटेंशियल एट पी पहले निकाल के लेने का। टोटल पोटेंशियल एट पी कितना हो जाएगा, ये देखो, ये वी पी विल बी इक्वल टू वी वन प्लस वी टू, मतलब पोटेंशियल एट पी ड्यू टू वन प्लस पोटेंशियल एट पी ड्यू टू टू। पोटेंशियल एट पी ड्यू टू वन, 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट, चार्ज कितना, क्यू क्यू अपॉन आर वन, आर वन इज द डिस्टेंस बिटवीन पी एंड प्लस क्यू। देन वी टू 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट माइनस टू क्यू अपॉन आर टू, हियर द चार्ज इज माइनस टू क्यू एंड द डिस्टेंस इज आर टू। सो टोटल पोटेंशियल वी कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम दैट वी पी विल बी इक्वल टू 1/4 पाई एप्सिलॉन नॉट, इट विल बी आउटसाइड एंड फर्स्ट विल बी क्यू अपॉन आर वन माइनस टू क्यू अपॉन आर टू, एंड दे हैव गिवन दैट वेयर द पोटेंशियल इज जीरो। सो दे हैव ऑलरेडी गिवन दैट द पोटेंशियल वैल्यू इज जीरो, सो वी विल इक्वेट विद द जीरो। सो क्यू अपॉन आर वन माइनस टू क्यू अपॉन आर टू इज इक्वल टू जीरो, सो क्यू क्यू विल गेट कैंसिल एंड आई विल गेट आर टू इज इक्वल टू टू आर वन। दिस इज द फर्स्ट, राइट इट एज अ इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन स्टार्ट। लेट्स गो फर्दर नाउ। नाउ व्हाट विल हैपन इज दैट ओके 1 मिनट ओके हियर व्हाट विल हैपन नाउ दैट विल सी। सो नाउ आर टू इज इक्वल टू टू आर वन ओके। नाउ कंसिडर, आपको दिख नहीं रहा है तो इसको लिख देता हूँ, कंसिडर क्यू एट ओरिजिन, ऐसे लिखा है उधर। क्यू को ओरिजिन पे कंसिडर करो, यहाँ पे फिगर पे दिखाया आपने, ये देखो यहाँ पे क्यू को ओरिजिन पे कंसिडर किया ओके। तो ये डिस्टेंस वो सब निकाला, एक मिनट, कंसिडर क्यू एट ओरिजिन। नाउ कंसिडर क्यू एट ओरिजिन, तो अगर क्यू एट ओरिजिन है देन दिस विल बी द डिस्टेंस एक्स। एक्स मतलब क्या, इफ आई विल कंसिडर दिस ट्राइंगल द कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट पी, ऑफकोर्स देर विल बी समथिंग ना, पी एक्स वाई, तो पी का एक्स कोऑर्डिनेट कितना है, इधर इतना, तो डिस्टेंस दिस वी विल टेक एक्स फॉर दिस ट्राइंगल, एंड बी का हाइट कितना है, वाई है। सो फॉर दिस आई विल गेट आर वन स्क्वेयर इज इक्वल टू एक्स स्क्वेयर प्लस वाई स्क्वेयर, एंड ऑन द सिमिलर लाइन दिस टोटल डिस्टेंस इज सिक्स, सो आउट ऑफ दैट इफ एक्स आई विल सब्ट्रैक्ट आई विल रिमेन विथ 6 - 6 दैट आई हैव रिटन ओवर हियर, सो दैट आर टू स्क्वेयर विल बी वाई स्क्वेयर प्लस 6 - x ब्रैकेट स्क्वेयर, दैट्स ऑल। यहाँ पे देखें आपको, ओ थोड़ा ज्यादा हो गया, देखो ये ऐसा है, आर स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर एंड आर टू स्क्वायर, दिस इज आर वन एंड दिस आर वन स्क्वायर एंड दिस इज आर टू स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस 6 - x ब्रैकेट स्क्वायर। अभी कुछ नहीं है, दिस वैल्यू यू हैव टू पुट इन द इक्वेशन, पुट द वैल्यू गेट द रिजल्ट। इफ यू पुट दिस वैल्यू इन द इक्वेशन ओके दैट आर टू इज इक्वल टू टू आर वन, इसको स्क्वायर कर दो क्योंकि अपने पास स्क्वायर है, जस्ट स्क्वायर इट, आर टू स्क्वायर विल बी 4 R1 स्क्वायर ओके। सो वॉट वी विल हैव गेट इन अवर हैंड, सो दिस हैज बीन सॉल्व, देख लो जरा ओके। आई विल बी साइलेंट नाउ, यू जस्ट वॉच, थोड़ा बड़ा करो, नहीं ठीक है, दिख रहा है, 6 - x ब्रैकेट स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू 4 x² + 4 y² इसको भी सब ये करता हूँ, 6 - x ब्रैकेट स्क्वायर 6 का स्क्वायर 36 36, ये सब सॉल्व किया। ये सॉल्व करने के बाद आपको एक इक्वेशन मिलता है, दैट इज इंपॉर्टेंट। इक्वेशन क्या मिलता है, x + 2 ब्रैकेट स्क्वायर + y² इज इक्वल टू 16। तो ये आपका सर्कल का इक्वेशन बनने जा रहा है, x² + y² = a² तो ये सब ज्योमेट्री आपको करने का जरूरत नहीं है, सर्कल का इक्वेशन मिलता है उसमें से ये जो 16 है मतलब उसका रूट आएगा 4, तो रेडियस उस सर्कल का 4 आएगा स्टार्टिंग फ्रॉम द सेंटर ओके। लेकिन स्टार्टिंग फ्रॉम सेंटर बोल रहा हूँ मैं, लेकिन एक्स और वाई दोनों भी सेंटर से नहीं जाएगा, मतलब उसका वाई कोऑर्डिनेट तो जाएगा, ये 0 दिखा रहा है, एक्स विल बी -2, x + 2 ब्रैकेट स्क्वायर है ना, एंड वाई के साथ कोई भी नहीं है, वाई का कोऑर्डिनेट 0 रहेगा, लेकिन एक्स को प्लस किया है 2 से इसलिए वो -2 कोऑर्डिनेट आएगा, तो सेंटर विल बी एट -2 0, सो द आंसर विल बी द लोकस ऑफ ऑल पॉइंट ना, सो आंसर विल बी, इट विल बी द
circle having answer. Okay, answer will be, it will be circle having coordinates minus 2, 0. So this will be the answer. Let's go for the next problem. Let me check how much is the time. Okay, 10 minutes. So one more problem we can do. Now for this, there is no problem because memory management is okay. Means that if we are doing directly on mobile, it is taking consuming much space in GB or in MB, and I have to then compress. So actually my motto is not for showing this very good and all. No, not like that. This is not a show off. Okay, let me explain you. This is the need of the age. कंप्यूटर की स्क्रीन रिकॉर्ड करने में आपका मेमोरी कम जाता है, कोई एमबी में जाता है तो वो चीप पड़ता है अपने, और टाइम कंज्यूमिंग भी नहीं होता, ये फटाफट फटाफट कर सकते हैं. ओके, ये आपके नॉलेज के लिए, छोड़ दो उसको. प्रॉब्लम टू, प्रॉब्लम थ्री को नीचे ढक लेता हूँ, अदरवाइज यू विल बी लुकिंग एट प्रॉब्लम थ्री ओनली. हमको वो आदत है, जो दिखा रहे वो देखेंगे नहीं, आजू बाजू जो दिख रहा है ना. ओके चलो, द पोटेंशियल एट एनी पॉइंट इज गिवन बाय, तो इक्वेशन दिया अपन को v इज इक्वल टू x इनटू y स्क्वायर माइनस 4x स्क्वायर. ये v का इक्वेशन दिया है, कैलकुलेट द कार्टेशियन कंपोनेंट्स ऑफ द इलेक्ट्रिक फील्ड एट दैट पॉइंट. अभी तो बताया था आपको मैंने, कार्टेशियन पॉइंट मतलब वो आपको e इज इक्वल टू माइनस dv बाय dr निकालना है. खाली थोड़ा सा उसमें चेंज आएगा, वो क्या आएगा चेंज वो आपको मैं बता देता हूँ. व्हेनेवर you are dealing with the Cartesian coordinates, anything, suppose v as a function of r likha, to aap kaise likhte ho usko, vx into i cap plus vy into j cap plus vz into k cap. yahan pe to vector ka zarurat nahi, lekin fir bhi I have explained that. okay, but it is not needed. okay, now see this quarter, half quarter. ओके, नाउ ER, अगर आपने ER लिया तो वो भी उसका x कोऑर्डिनेट हो जाएगा, y कोऑर्डिनेट और z कोऑर्डिनेट. तो मेरा जनरल इक्वेशन क्या है, यहाँ पे देखो, जनरल इक्वेशन है मेरा E इज इक्वल टू माइनस dv बाय dr. ओके, इसको कभी कभी वो पार्शियल डेरिवेटिव के टर्म में भी लिखते हैं. ये आपको नितेश सर बाद में जो कैलकुलस सिखाएंगे तब ठीक से समझाएंगे. नितेश सर, वाजपेयी सर, रोहन सर, जो भी सिखाएगा वो आपको समझाएंगे. इसको पार्शियल डेरिवेटिव के टर्म में लिखते हैं, डो और डैबा. उसको क्या बोलते हैं, डो और डैबा, इसको बोलते हैं डैबा, नॉट डबा, इट इज डैबा और डो, डाओ. ओके, सो डाओ वी बाय डाओ आर और डैबा वी बाय डैबा आर, उसको पार्शियल डेरिवेटिव बोलते हैं. इतना ही याद रखो फिजिक्स में उसका, बाकी कुछ मीनिंग नहीं है. मतलब आपको डेरिवेटिव ही निकालना है, तो आपकी जानकारी के लिए मैंने बताया. तो ये निकालना है, तो क्या करेंगे, व्हाट यू टू डू, यू टू स्टार्ट विथ ऑल कोऑर्डिनेट्स. सो ई एक्स निकाला होगा तो माइनस डाउ वी बाय डाउ एक्स निकालोगे. सिमिलरली फॉर वाई, डाउ वी बाय डाउ वाई एंड फॉर जेड, डाउ वी बाय डाउ जेड. तो मैंने सब करके रखा है, so it will be less time consuming. so without losing your time we'll start. okay, इसको एडजस्ट करते हैं. ओके चलो, वी दिया है अपने को एक्स इंटू वाई स्क्वायर माइनस फोर एक्स स्क्वायर. अभी ई एक्स निकालेंगे, माइनस डी वी बाई डी एक्स. मैंने इधर डी वी बाई डी एक्स ही लिया है. ओके, कुछ प्रॉब्लम नहीं है. ओके, तो वो कैसे करेंगे, माइनस डी बाई डी एक्स ऑफ, ये एक्स को अंदर निकालो, अंदर डालो, एक्स वाई स्क्वायर माइनस फोर एक्स स्क्वायर इंटू एक्स, मतलब फोर माइनस फोर एक्स क्यूब. तो इसका डिफ्रेंशिएशन करना है. एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन कितना आएगा, अभी विथ रिस्पेक्ट टू एक्स है तो वाई स्क्वायर तो कॉन्स्टेंट रहेगा, तो वाई स्क्वायर बाहर निकल गया, एक्स का डेरिवेटिव वन, तो पहले का डेरिवेटिव आएगा वाई स्क्वायर. ओके, माइनस साइन बाहर रखता हूँ, वाई स्क्वायर माइनस, अभी इधर कितना है, माइनस फोर एक्स क्यूब. एक्स क्यूब का डेरिवेटिव कितना, टू एक्स स्क्वायर, टू फोर का सॉरी फोर थ्री था ना, फोर एक्स क्यूब इट इज देर ना, फोर थ्री था.
और एक्स स्क्वायर आएगा, तो 4 3 12, 12x स्क्वायर, सो इट इज माइनस ऑफ वाई माइनस 12x स्क्वायर, ऑफकोर्स रियर यू विल गेट 12x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर। ओके, आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ये हो गया विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। विथ रिस्पेक्ट टू वाई कैसे बनाना है? विथ रिस्पेक्ट टू वाई अगर आपको बनाना है, एकदम सिंपल है, ये एज ए रिविजन है, नया कोई प्रॉब्लम नहीं ले रहा हूं मैं, ऑलरेडी आई हैव टॉट दिस, स्टिल एज ए रिविजन आई एम टेकिंग। सो ई वाई विल बी माइनस डो बाई डो वाई माइनस डो बाई डो वाई ऑफ एक्स वाई स्क्वायर माइनस 4x³। इसमें से भी एक्स वाई स्क्वायर, नाउ वाई स्क्वायर द डेरिवेटिव ऑफ वाई स्क्वायर विल बी 2y एंड एक्स विल बी असाइड, नो प्रॉब्लम, एंड हियर नो वाई टर्म, सो हियर इट विल बी 0, सो ऑफकोर्स इट विल कम माइनस 2xy। सो एक्स आई एम गेटिंग 12x² माइनस वाई स्क्वायर, वाई आई एम गेटिंग, वाई मीन्स ई वाई आई एम गेटिंग माइनस 2xy। फॉर जेड, वॉट फॉर जेड फ्रेंड्स? देर इज नो जेड, देर इज नो जेड इन दिस इक्वेशन, वॉट एवर इज गिवन हियर दैट इज वाई द डिफरेंशिएशन ऑफ दैट विद रिस्पेक्ट टू जेड विल बी 0 एंड 0। सो माई आंसर विल बी दिस, ई एक्स एंड ई वाई, दैट्स ऑल, थैंक यू। नेक्स्ट वीडियो विल गो फॉर नेक्स्ट प्रॉब्लम, थैंक्स अ लॉट।